बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू आवर चैनल सॉल्यूशन होम। आज हम आपको शहद के बेशुमार फ़ायदे और इसके इस्तेमाल का तरीका बताने वाले हैं। शहद एक ऐसा एंटीबायोटिक है जो आपके हार्मफुल बैक्टीरियाज को मार देता है और जो हेल्दी बैक्टीरियाज हैं उनको ज़्यादा ताकत देता है। दुनिया में कोई भी एंटीबायोटिक ऐसा नहीं है जो हार्मफुल बैक्टीरिया को मारे और हेल्दी बैक्टीरिया को कायम रखे। दुनिया में जितने भी एंटीबायोटिक हैं उनका काम सिर्फ बैक्टीरिया को मारना है, चाहे वो फ़ायदेमंद हो चाहे नुकसानदेह। शहद कुदरत का अनमोल तोहफ़ा है और बेशुमार बीमारियों का इलाज भी। जिन बच्चों का गला ख़राब हो, आवाज़ बैठ जाए, उन बच्चों के लिए शहद बहुत ही ज़बरदस्त है। उन बच्चों को आप थोड़ा सा शहद खिला दें, उनकी आवाज़ भी ठीक हो जाएगी। और जिन बच्चों को खांसी आ रही है, सीना पक गया हो, उन बच्चों के लिए एक चम्मच शहद लेकर उसमें एक चुटकी नमक डालकर थोड़ा सा पका लें, वक्फे से चढ़ाते रहें, इंशाल्लाह बहुत जल्द फाका होगा। छोटे बच्चे अक्सर रात को रोते हैं, उन्हें सर्दियों में रोज़ रात को थोड़ा शहद चटा दें, बच्चा पुरसुकून सोएगा। शहद के इस्तेमाल से चेहरे पे निखार आता है। शहद सीने की बलगम को साफ़ करता है, हाजमा के निज़ाम को बेहतर बनाता है। एलर्जी के मरीज़ों के लिए शहद बहुत फ़ायदेमंद है। शहद जिस्म में पानी की मिकदार को पूरा करता है। शहद कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कंट्रोल करने का ज़रिया है, क़ुव्वत मुदाफ़अत भी बढ़ाता है, जिसमें बैक्टीरिया के खिलाफ एंटीबायोटिक का भी काम करता है। अगर आप सारा दिन की मेहनत से थक जाएं तो एक गिलास पानी में एक चम्मच शहद डालकर पी लें तो आपकी तवानाई को बूस्ट मिलेगा। सुबह निहार मुँह एक गिलास नीम गर्म पानी में शहद डालकर पी लें तो इससे भी आपका मोटापा कम होता है। नाजरीन, खवातीन की ब्यूटी के लिए शहद बड़े काम की चीज़ है। उन खवातीन के लिए जो 30 से 80 प्लस की हैं, उनके लिए एंटी एजिंग का काम करता है। आप एक टमाटर 2 हिस्सों में काट लें, एक हिस्से पर शहद लगाकर स्किन पर मसाज करें और मसाज के बाद चेहरे को ठंडे पानी से धोएं। इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे की झुर्रियाँ खत्म हो जाएंगी। व्यूअर्स, शहद का जिक्र तो कुरान मजीद में भी मौजूद है, इसलिए इसकी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। इसके फ़वाइद तो बेशुमार हैं, लेकिन यहाँ हमने चंद एक फ़ायदा आपकी खिदमत में पेश किए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस का भी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यकीनन आज की हमारी वीडियो भी आपको पसंद आएगी। आप इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।